क्या आप सर्दी खांसी से परेशान हैं? आयुर्वेद का एक सरल और प्रभावी उपाय आजमाएं। चरक संहिता के अनुसार गुड़ और अदरक का मिश्रण कफ नाशक है। इसे बनाने के लिए 1 चम्मच गुड़ और 1 चम्मच अदरक का रस लें। पैन में गुड़ डालें, फिर अदरक का रस मिलाएं। धीमी आंच पर गर्म करें जब तक गुड़ पिघल ना जाए। ठंडा होने पर धीरे धीरे चाटें। ये गले की खराश दूर करता है, बलगम निकालता है, खांसी कम करता है और इम्यूनिटी बढ़ाता है। दिन में 2-3 बार लें और जल्द राहत पाएं। स्वस्थ रहें, आयुर्वेद अपनाएं।